वो भी कोई जिंदगी है जिसके पीछे मौत लगी हुई हो, वो भी कोई जवानी है जिसे बुढ़ापा खा जाए, वो भी कोई सेहत है जिसे बीमारियां खा जाए, वो भी कोई उरूज है जिसे जवाल खा जाए, वो भी कोई मिलाप है जिसे जुदाई खा जाए, वो भी कोई घर है जो उजड़ जाए, कोई ऐसा घर भी है जो उजड़े नहीं, जो बर्बाद ना हो। का वो है, का कहाँ है, का वो जन्नत, वो उजड़े कि नहीं, वो बर्बाद नहीं हो, आबाद रहेगी, वहाँ मौत नहीं हो।